ये है एक पेरेट जिसका नाम है टोटो और ये अभी सिर्फ 1.5 महीने का ही है। बट जब ये मेरे पास आया था तो ये सिर्फ इतना सा था, लेकिन अब इसके पंख कुछ इतने बड़े हो चुके हैं। बट अभी तक इसे कुछ बोलना ही नहीं आता है और मुझे अभी भी इसे अपने हाथों से फीड कराना पड़ता है। लेकिन एक दिन ऐसी टोटो और मुझे फोन चलाते वक्त यूट्यूब पर कमाल की वीडियोस दिख जाती है, जिसमें पेरेट ढोल बजा रहा था, साइकिलिंग कर रहा था और कार्ड्स को चूज करके लोगों का फ्यूचर बता रहा था। जिसके बाद मैंने सोचा कि ये काम तो अपना टोटो भी कर सकता है, इसीलिए मैंने इसे चेक करने के लिए इसके सामने बहुत सारे कार्ड्स रख